Hello and welcome to YouTube channel Tech with Vishal. If you are now on this channel then please subscribe this and hit the notification bell to get technical videos from this channel. So guys, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज है संडे और मैं आ चुका हूँ आपके कुछ सवालों के जवाब लेकर, यानी Q&A वाली ये वीडियो है। आपके द्वारा जो पूछे गए कमेंट बॉक्स है उन्हीं का सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा। पर यार आप लोग बहुत कम कमेंट पूछते हो करते हो, 5 कमेंट केवल आए हैं, है ना। तो आप लोग थोड़ा सा सवाल पूछा करो, भले मेरी लाइफ से संबंधित भी आप सवाल पूछ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन सवाल नहीं पूछते तो यार मजा नहीं आता, है ना। तो चलिए कोई बात नहीं, आज के कुछ सवालों को हम लेंगे और उनका जवाब हम देंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। और इस वीडियो को शेयर नहीं करते हम, मतलब मैं शेयर नहीं करता, है ना, ओनली टीम वाले ग्रुप में शेयर करता हूँ और अपनी ब्रॉडकास्ट में। तो आप लोगों का काम है शेयर करना, इतना सा काम तो कर ही सकते हो यार, है ना। तो प्लीज वीडियो को शेयर कीजिएगा, है ना। और अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है यूनिक कंटेंट आपको मिलता है, जर्मन कंटेंट मिलता है। मैं भी यार कभी कभी बोलते बोलते अटक जाता हूँ, सॉरी थोड़ा सा, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। पर उससे पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हैं टेक विद विशाल यूट्यूब चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आवाज़ अच्छे से आ रही होगी, क्योंकि मैं ईयरफोन लगाकर आज वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी दिन से आपको बोल रहा था कि ईयरफोन नहीं है मेरे पास, ईयरफोन मतलब खो गए हैं मेरे, क्योंकि घर में मैरिज थी तो इधर उधर हो गए थे ईयरफोन। और मैंने आपको इंट्रो में कहा था कि 5 कमेंट आए, लेकिन बाकी जो 3 कमेंट थे वो बेकार थे, तो मैंने उनको रिमूव कर दिया। ओनली 2 कमेंट हैं, ठीक है। तो यार आप लोग क्या करते हो भाई, ऐसे करोगे तो मैं सीरीज को सच में रोक दूंगा, है ना। तो आप लोग प्लीज़ सवाल पूछा करें, है ना। तो छोटी सी वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। खैर चलिए पढ़ते हैं कमेंट। फर्स्ट कमेंट पढ़ते हैं। तो कनक जी पूछती हैं कि वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाने के लिए ऐप बताइए। तो वीडियो गुरु एक्सेसिबल ऐप है और वीडियो गुरु के ऊपर ट्यूटोरियल्स भी बने हुए हैं अलग अलग चैनल्स पर। शायद यहाँ मेरे चैनल पे तो नहीं है, पर बने हुए हैं, तो आप वीडियो गुरु को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो गुरु बेस्ट एप्लीकेशन है साउंड इफेक्ट लगाने के लिए। और भी कुछ होगा, लेकिन मैं वीडियो गुरु के बारे में सुना हूँ, ठीक है। और मैं अपनी वीडियो में ज़्यादातर साउंड इफेक्ट लगाता भी नहीं हूँ, मेरी टीम वाले मेंबर्स लगा देते हैं, अलग अलग एप्लीकेशंस थे, ठीक है। ऑडियो लैब भी है, पर ऑडियो लैब में जो है ऑडियो में ही लगते हैं, है ना। तो ये बात है। चलिए नेक्स्ट और लास्ट कमेंट पढ़ते हैं। तो यहाँ पर वैभव जी पूछते हैं कि हाउ टू क्रिएट टेलीग्राम अकाउंट। तो टेलीग्राम अकाउंट क्रिएट करना बहुत ही आसान है। इसके लिए मैं एक वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है, ताकि आप देख सकें, ठीक है, कि कैसे क्रिएट करना है। क्योंकि मैं प्रैक्टिकली तो बता दूंगा, पर प्रैक्टिकली आपको समझ में आएगा नहीं आएगा मुझे नहीं पता, इसलिए वीडियो का लिंक भी दे दूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि उस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। उस वीडियो में मैंने टेलीग्राम की सारी सेटिंग्स को एक्सप्लेन किया, सब कुछ बताया है, ठीक है। तो एक मिनट, तो प्रैक्टिकली मैं बता देता हूँ। सिंपल आपको टेलीग्राम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जैसे व्हाट्सएप में इंटरफेस आता है वैसे इंटरफेस आएगा। आपको स्टार्ट मैसेजिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। कंट्री को डाला देता है, आपको मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद नेक्स्ट करना है, OTP डालना है। और OTP डालने के बाद आपको वेरीफाई करना है और अपना प्रोफाइल नेम डालना है। नेम डालने के बाद जो है आपका टेलीग्राम अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद आगे की जो सेटिंग्स करनी है वो मैंने उस वीडियो में बताई है, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा आपसे। हालांकि वीडियो लंबी है, लेकिन जो है मैं आपको मतलब वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
आप जो है उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो यही थे आज के कुछ कमेंट। पर यार कमेंट बहुत कम है, मुझे थोड़ा सा दुख होता है ना, और थोड़ा सा गुस्सा भी आता है कभी कभी। आप लोग कमेंट नहीं, और फिर आप लोग बोलते हो कि सीरीज़ को रोको मत। तो सीरीज़ को क्यों ना रोके यार, जब आप लोग कमेंट नहीं करते। भाई कम से कम 10 कमेंट आने चाहिए, मैंने पहले भी कहा है ना। और अलग अलग टीम मेंबर्स वीडियो लेके आते हैं तो वो भी बोलते हैं, है ना। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता तो अगली वीडियो के मतलब अगली वीडियो में पूछें हमसे, है ना, हमसे कांटेक्ट करके पूछें, है ना। पर आपको कमेंट तो करना ज़रूरी है ना, तो कमेंट किया करें, है ना। और अगर टेक्नोलॉजी के ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो अबाउट पेज में से कांटेक्ट करें। साथ ही टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अबाउट पेज में से। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग टेक विद विशाल यूट्यूब चैनल।